बड़ी खबर सामने आ रही है लुधियाना से, जहां चीमा चौक लिंक रोड के नजदीक फर्नेस ऑयल फैक्ट्री में भयानक आग लग गई है। वहीं सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौके पर पहुंचकर आग बुझाने की कोशिश में लगी हुई हैं। लेकिन फैक्ट्री के अंदर ऑयल के पड़े ड्रमों में हो रहे ब्लास्ट से स्थिति गंभीर बनी हुई है। ब्यूरो रिपोर्ट, दैनिक सवेरा टीवी।